हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल पायल्स वर्ल्ड। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ विशाल मेगा मार्ट की अंडर 100 रुपीज़ की किचन प्रोडक्ट। तो मैंने विशाल मेगा मार्ट में जाके देखा कि अंडर 100 रुपीज़ में बहुत सारे किचन प्रोडक्ट और अदर्स कुछ ऐसा सामान थी कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा। सो मैं चाहती हूँ कि आप लोगों के साथ भी शेयर करूँ। और अंडर 100 रुपीज़ में किचन की बहुत सारे प्रोडक्ट आपको मिल जाएगी। अगर आप न्यूली सेटअप करना चाहते हो किचन की, तो आप बहुत ही चीप प्राइस में विशाल मेगा मार्ट से आप खरीद सकते हो किचन प्रोडक्ट। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा देन प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड हिट द बेल आइकन फॉर नेवर मिस अनदर अपडेट्स। सो चलिए स्टार्ट करते वीडियो को। और ये रहा पानीपत की विशाल मेगा मार्ट जो कि न्यूली ओपन हुआ। एंट्री गेट का सामने एक पोस्टर में था कि 3000, 5000, 10,000 खरीदारी करने पे एश्योर्ड गिफ्ट मिलेगा। लेट्स स्टार्ट इट गाइस। फर्स्ट मुझे देखिए सेरामिक कॉफ़ी मग एंड बॉल, और इस कॉफ़ी मग का प्राइस है 69 रुपीज़ ओनली। ऐसे आपको वैरायटी ऑफ कॉफ़ी मग मिल जाएगी। इसका प्राइस है 99 ओनली। देन कॉफ़ी मग का नीचे जो सिंगल बॉल आप देख रहे हो उसका प्राइस है 19 रुपीज़ ओनली। इसमें भी आपको वैरायटी डिज़ाइन का बॉल मिल जाएगी। और ये वाला जो कॉफ़ी मग है काफ़ी सस्ता है, 29 रुपीज़ का है ओनली। नेक्स्ट ये जो प्रीटी सा डिनर प्लेट आप देख रहे हो इसका प्राइस भी 69 रुपीज़ है, लेकिन 39 रुपीज़ ऑफर प्राइस में मिल जाएगी। और ये जो आप बाउल देख रहे हो ये काफ़ी चीप एंड काफ़ी सुंदर है, जिसका प्राइस है 65 ओनली। और इसमें भी आपको काफ़ी सारा डिज़ाइन का ऑप्शन मिल जाएगी। एंड नेक्स्ट जो है ब्यूटीफुल सा ग्रीन कलर का डिनर प्लेट जिसका प्राइस है 99, लेकिन आपको मिलेगी 65 रुपीज़ में, ओनली 65। और इसमें भी आपको काफ़ी सारा कलर मिल जाएगी, जैसे ऑरेंज कलर भी है। देन इसी के सामने स्पून, बड़े वाला स्पून जो सब्जी देने के लिए होता है ना, वो भी आपको अंडर 100 रुपीज़ का अंदर ही मिल जाएगी। और ये छोटा वाला स्पून का 76 ऑफर प्राइस है, 20 रुपीज़ ऑफ में चल रहा है। एंड और भी आपको किचन की सामान अंडर 100 रुपीज़ के अंदर में ही मिल जाएगी। जैसे कि आप ये डिज़ाइनेबल स्नैक्स प्लेट देख रहे हो, इसका प्राइस भी काफ़ी अफोर्डेबल है और इसका प्राइस है 35 रुपीज़ ओनली, ईच प्लेट 35 रुपीज़। और ये भी एक दूसरे डिज़ाइन का स्नैक्स प्लेट है, इसका भी प्राइस है ओनली 20 रुपीज़। आपको इसमें काफ़ी सारा वैरायटी मिल जाएगी। और ये जो आप देख रहे हो स्नैक्स प्लेट कम ट्रे जिसका प्राइस है 40 रुपीज़ ओनली, इसको भी आपको डिस्काउंट में मिल जाएगी। नेक्स्ट ये भी एक स्नैक्स प्लेट है और इसका भी प्राइस है ओनली 60 रुपीज़ पर प्लेट, 60 रुपीज़ का है। और आप देख ही रहे हो स्नैक्स प्लेट का ही कितना सारा वैरायटी है जो कि आपको काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में मिल जाएगी। और इसका भी प्राइस है 99 रुपीज़ ओनली। और इन सभी चीज़ों का क्वालिटी काफ़ी अच्छा है। और ये जो आप प्लेट देख रहे हो ये हार्ट शेप का है जो कि मुझे बहुत प्यारा लगा, और इसका प्राइस भी है 99 रुपीज़ ओनली। और ऐसी टाइप की चीज़ें आप अगर दुकान से ख़रीदने जाओ तो काफ़ी महंगी पड़ जाती है। और ये जो आप प्लेट देख रहे हो इसका प्राइस भी है 45 रुपीज़ ओनली, ईच प्लेट। और नेक्स्ट है बेबी प्लेट्स जो कि दिखने में भी कलरफुल काफ़ी अच्छा है, और इसका प्राइस है ओनली 79 रुपीज़। आप अगर गिफ्टिंग में देना चाहते हो तो वो भी अच्छा है। देन ये ब्लैक कलर की जो आप ट्रे देख रहे हो ये भी काफ़ी अच्छा है और इसका प्राइस भी है 69 रुपीज़ ओनली। और ये जो छोटा सा क्यूट सा प्लेट्स, पार्टीशन किया हुआ प्लेट्स है, इसका प्राइस भी 20 रुपीज़ है, जो कि चटनी या सॉसेस वगैरह सर्व करने में भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा।
और ये जो आप पिंक कलर की ग्लव्स देख रहे हो, इसका भी प्राइस है 40 रुपीज़। और कितना सुंदर सा डिज़ाइन किया हुआ है। और ये जो है स्नैक्स रखने की कंटेनर, और ये भी काफ़ी अच्छा है। और इसका प्राइस भी है ओनली 99 रुपीज़ की। इसमें भी आपको काफ़ी वैरायटी मिल जाएगी। और ये जो आप कलरफुल प्लेट्स देख रहे हो, ये भी काफ़ी अच्छा है और इसका भी प्राइस है ओनली 40 रुपीज़। ईच प्लेट ओनली 40 रुपीज़ की है। नेक्स्ट है बेबी प्लेट्स, जो काफ़ी अच्छा है और कलरफुल भी है। और इसका प्राइस है 79 रुपीज़ ओनली। और ये जो रिटर्न गिफ्ट में भी आप दे सकते हो। नेक्स्ट यहाँ पे भी काफ़ी सारा बाउल्स एंड डिनर प्लेट था, जो कि बहुत ही ज़्यादा कलरफुल और अच्छा भी था। और इसका प्राइस है 39 रुपीज़ ओनली। ईच प्लेट 39 रुपीज़। आपको बहुत सारा डिज़ाइन देखने को मिल जाएगी। आप अगर शॉप से डिनर प्लेट खरीदने जाओगी तो सेट्स में ही मिलेगा, यानी 6 पीसेस में। और यहाँ आपको 2 चाहिए, 1 चाहिए या 3 चाहिए, आपको सिंगल भी मिल जाएगी। और काफ़ी सारा इसमें कलर और ऑप्शन भी आपको मिल जाएगी। एंड जो सब्जी रखने वाला बड़ा बाउल होता है ना, वो उसी साइज़ का है और उसमें भी आपको 50 रुपीज़ में ईच बाउल मिल जाएगी। नेक्स्ट जो है काफ़ी सारा बाउल का सेट्स था। और जो 2 पीसेस में बाउल का सेट्स था, उसका प्राइस था ओनली 99 रुपीज़ की। नेक्स्ट जो है प्लास्टिक का बॉटल, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है, जिसका प्राइस था 39-39 रुपीज़। नेक्स्ट जो है स्टेनलेस स्टील की जो छोटा मोटा किचन अप्लाइंसेस है, उसका भी 100 रुपीज़ का अंदर में ही मिल जाएगी आपको। और एक चीज़ मुझे जो काफ़ी अच्छी लगी विशाल मेगा मार्ट की, जो है डिनर प्लेट की, आपको काफ़ी ज़्यादा वैरायटी मिल जाएगी दिखने में। और ये जो आप ऑरेंज कलर की डिनर प्लेट देख रहे हो, ये ईच प्लेट 99 रुपीज़ में है, लेकिन आपको ऑफर प्राइस 65 में मिल जाएगी। और जो ये डिज़ाइनेबल बाउल है, जो ऑरेंज कलर की है, वो भी आपको 35 में मिल जाएगी ऑफर प्राइस में। और इसका भी प्राइस है 35 रुपीज़। को कलर ऑप्शन भी बहुत सारा मिल जाएगी। देन एक सेक्शन में था कॉफ़ी कप या टी कप सेट, जो कि अंडर 100 रुपीज़ का अंदर में ही थी। उसमें भी आपको वैरायटी ऑफ कप सेट मिल जाएगी। देन एक सेक्शन में बड़ा वाला जूसेस का ग्लासेस था, जिसका प्राइस है 99 रुपीज़। ईच ग्लास 99 रुपीज़ की थी। और ये जो काफ़ी मग है ग्लास का है, ईच ग्लास 49 रुपीज़ का था। देन नेक्स्ट है ये जो बाउल सेट आप देख रहे हो, इसका प्राइस है 79 रुपीज़। इसमें आपको 2 बाउल सेट्स मिल जाएगी। ऐसा डिज़ाइन का काफ़ी अच्छा है डिज़ाइन। देन नेक्स्ट जो है कॉफ़ी मग, स्टील का कॉफ़ी मग है, इसका प्राइस भी 99 रुपीज़ ओनली है। और इसमें भी आपको कलर ऑप्शन मिल जाए। और एक सेक्शन में थी जो कि स्टेनलेस स्टील की बॉक्सेस वगैरह, जो कि अंडर 100 रुपीज़ के अंदर में ही मिल जाएगी। ये जो स्टील का बॉक्स है, इसका प्राइस है 82 रुपीज़। और ये जो स्टील का ऑप्शन वाला थाली है, इसका प्राइस है
₹99 की ओनली। और इसका भी प्राइस है ₹99। ये काफ़ी अच्छा है, स्टेनलेस स्टील की प्रोडक्ट है। और अंडर ₹100 के अंदर में स्टेनलेस स्टील की प्रोडक्ट काफ़ी सारा आइटम ही थी। नेक्स्ट जो है ये पूजा का थाली, जो कि बहुत ही खूबसूरत थी। इसका प्राइस भी ₹99 की थी, ओनली ₹99 की। देन मुझे दिखने को मिली माइक्रोवेव प्रूफ कंटेनर, काफ़ी सारा आइटम था और जो है अच्छा ब्रांड का भी था, जिसका प्राइस है ₹99 ओनली, ऑफर प्राइस में। माइक्रोवेव सेफ बाउल। नेक्स्ट जो है स्टेनलेस स्टील की प्लेट्स, पार्ट प्लेट्स, ₹99 की है। और ग्लासेस भी था, छोटा साइज की बेबी ग्लासेस जो है उसका प्राइस है ₹22 ओनली। और ये जो कटोरी टाइप का दिख रहे हो आपको, ये जो प्राइस है इसका प्राइस है ₹30 ओनली। नेक्स्ट और एक सेक्शन में था काफ़ी सारा कंटेनर, प्लास्टिक कंटेनर, जो कि अंडर ₹100 के अंदर में थी। और ये जो बास्केट आप देख रहे हो इसका भी प्राइस ₹29 का है ओनली। और इसमें भी आपको 2 कलर ऑप्शन मिल जाएगी। नेक्स्ट जो ये येलो कलर का प्लास्टिक का बाउल जो 4 सेट में था, इसका प्राइस भी ओनली ₹99 में था, ऑफर प्राइस में आपको 4 बाउल मिल जाएगी। देन ये जो बेबीज़ का टब देख रहे हो, ये पॉपकॉर्न खाने वाला जो टब है, इसका प्राइस है ₹69 ओनली। और ये जो कंटेनर 2 पीसेस में है, इसका प्राइस भी है ₹99 ओनली। और भी काफ़ी सारा प्रोडक्ट आपको 100 के नीचे मिल जाएगी। और ये जो जार आप देख रहे हो रेड कलर की और ब्लू कलर की, अंडर ₹100 में ही मिल जाएगी। देन नेक्स्ट एक सेक्शन में थी जो ब्रशेस और बर्तन मांजने वाला जो अप्लायंसेस होता है, वो भी अंडर ₹100 में ही भी आपको अवेलेबल मिल जाएगी। नेक्स्ट ये जो पिंक कलर के स्टैंड है, इसका भी प्राइस है ओनली ₹39। नेक्स्ट जो है छोटे वाला प्लास्टिक बकेट, जो आपको मिल जाएगी ₹79 की ओनली पर बकेट। ये काफ़ी अच्छा है बकेट। नेक्स्ट जो है ये स्कॉच ब्राइट, जो बाय 2 में एक फ्री मिल रहा है और काफ़ी मोटा सा है, ये बहुत ही अच्छा सा है। नेक्स्ट जो सेक्शन है होम क्लीन वाला सेक्शन, जो आपको अंडर ₹100 की अंदर में ही मिल जाएगी। देन ये जो है कपड़े रखने वाला हैंगर जो है ₹39 में आपको मिल जाएगी और वैरायटी कलर भी है। नेक्स्ट एक सेक्शन में वैरायटी ऑफ बास्केट और प्लास्टिक का कंटेनर था, जो कि ₹100 का अंदर में ही आपको मिल जाएगी और अच्छा ही है प्रोडक्ट। देन ये जो 8 पीसेस का ग्लास का सेट देख रहे हो, ये भी ओनली ₹99 में है। 8 ग्लासेस ओनली ₹99 में। अगर आपको गाइज ये वीडियो यूज़फुल लगी, देन प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।
और गाइज आपको इसी रिलेटेड अगर और भी वीडियो चाहिए देन प्लीज़ कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलते हैं दूसरे किसी वीडियो के साथ। टिल देन बाय बाय, लव यू, टेक केयर गाइज।